नमस्कार किसान दोस्तों, मैं हरीश यादव स्वागत करता हूं मेरे YouTube चैनल पर मेरे सभी किसान दोस्तों का। आज हूं मैं ग्राम जाखुलाई में ग्रीन टेक गोट फार्म के ओनर। आप इनसे पहले ही परिचित हैं, मेरे साथ जुड़े हुए हैं शिवराज सिंह जी। हम इनसे जानने वाले हैं कि जो भी किसान भाई नया बकरी पालन करना चाहते हैं तो बकरी पालन करने से पहले या बकरी पालन शुरू करने से पहले उसको किन किन बातों का पता होना बेहद ज़रूरी है। इस टॉपिक के ऊपर हम बात करने वाले हैं क्योंकि इनका जो बकरी पालन का एक्सपीरियंस है 3 साल से ज़्यादा का हो चुका है और इन्होंने काफ़ी उतार चढ़ाव भी देखा है अपने बकरी पालन में। तो हम इनके एक्सपीरियंस से जानेंगे कि अगर जो भी किसान भाई नया बकरी पालन शुरू करना चाहते हैं या बकरी पालन को व्यावसायिक स्तर पर काम करना चाहते हैं तो शुरू करने से पहले उनको किन किन बातों का पता होना चाहिए। सर, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका। नमस्कार हरीश जी। नमस्कार किसान मित्रों। जी। हरीश जी का सवाल है कि बकरी पालन व्यवसाय में जो भाई आना चाहते हैं, किसान लोग आने चाहते हैं, मित्र लोग आने चाहते हैं, उनको किस तरह से उस चीज़ को देखना है। जी। तो सबसे पहले तो सवाल है हरीश जी कि उनको सबसे पहले प्रशिक्षण लेना चाहिए। प्रशिक्षण बहुत ज़रूरी है। जी। उसमें कई लोगों के सवाल भी आते हैं, सर प्रशिक्षण क्यों? हाँ। क्योंकि राजस्थान में ये एक परंपरागत व्यवसाय है। हाँ। लेकिन राजस्थान से बाहर के जो लोग अब इसमें आ रहे हैं उनके लिए प्रशिक्षण होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो पहले दफ़े बकरी पालन कर रहे हैं या बकरी को देख रहे हैं। तो सबसे पहले प्रशिक्षण जो है उसका होना या लेना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद में आपको ब्रीड का सिलेक्शन करना है कि किस प्रकार की, किस नस्ल की जो है आप बकरियां लेके आए। जो आपके दिमाग में चल रहा है कि कौन सी ब्रीड अच्छी है, तो मैं ये कहना चाहूँगा प्रत्येक एक ब्रीड अच्छी होती है, लेकिन उसका प्रबंधन और मैनेजमेंट व्यावसायिक स्तर पर होना चाहिए। तीसरा है कि जो ब्रीड लेके आए उसी ब्रीड लाइन का आपके पास बकरा होना ज़रूरी है। तो वो ये ध्यान रखें कि वो इतना खूबसूरत नाक नक्श वाला होना चाहिए, पूरी हाइट लेंथ वाला होना चाहिए, या यूं कहें कि 2 रुपये ज़्यादा आपको बकरे पर खर्च करना पड़े तो वहाँ आपको निसंकोच उसके ऊपर खर्च करना चाहिए। उसके बाद में होता है आहार प्रबंधन। जी। कि केवल बकरियां लाके फार्म पर खड़े करने से काम नहीं चलता है। जी। आहार प्रबंधन होना बहुत ज़रूरी है। जी। क्यों? क्योंकि अगर आप बकरियां लेके आ गए और उनको खिलाने के लिए आपके पास अच्छा नहीं है तो बहुत अच्छी ब्रीड भी जो है एक तरह से खराब हो जाएगी। तो आहार उनका प्रबंधन, मतलब उनके खाने के लिए आपको क्या देना है, कैसे देना है और कितना देना है, इस चीज़ की भी आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए। और टीकाकरण की आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए। और अंतिम बात जो मैं सबसे ज़्यादा कहता हूँ, बताता हूँ, वो है संयम। जी। लोग क्या करते हैं कि बकरी पालन शुरू किया और 6 महीने बाद में उसका आकलन करते हैं कि यार मैं लॉस में जा रहा हूँ या प्रॉफिट में जा रहा हूँ। उनको उस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि हमने शुरू किया है, बकरी हमने खरीदी, पैसा लगा, शेड हमने बनाया, पैसा लगा, ब्रीड सिलेक्शन की, उसके लिए पैसा लगा, आहार प्रबंधन किया, उसके लिए पैसा लगा। तो 6 महीने में आप उसका निष्कर्ष कैसे निकाल सकते हो? तो ये कुछ बातें हैं जिसमें मैंने शेड निर्माण बताना भूल गया। शेड का भी आपका पूरा ध्यान रखना चाहिए कि शेड भी बहुत अच्छी तरह से बना हुआ होना चाहिए। सर, मैं कुछ पॉइंट्स इसमें आपसे ऐड करवाना चाहूँगा क्योंकि बहुत सारे किसान दोस्त लोग क्या करते हैं शेड निर्माण को लेकर, अक्सर जब वो किसी एक पूंजी के तहत अपना व्यवसाय शुरू करते हैं तो अनावश्यक तौर से शेड में ज़्यादा पैसा खर्च कर देते। तो आपके हिसाब से कितना उसमें कम से कम खर्च होना चाहिए और किस तरीके का शेड होना चाहिए शुरुआत के समय में, ताकि उनके ऊपर बर्डन कम पड़े, बोझ कम पड़े और वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा अपना बकरियों में खर्च कर सकें? देखिए हरीश जी, जो बकरी पालन वो करना चाह रहे हैं जी, तो इन फ्यूचर में जो उनको पैसा आएगा वापस वो बकरी से ही आएगा जी। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें कि अगर छोटे स्तर पर वो शुरू कर रहे हैं तो शेड पर छोटा खर्चा करना है, कम से कम खर्च करना है। उसका कारण यह है क्योंकि जो पैसा आमदनी जो आपको होनी है वो आपके पास बकरियों से होनी है। इसलिए आपको अच्छी नस्ल और अच्छी हेल्थ वाली जो है आपको बकरियां लेके आनी चाहिए। शेड पर कम से कम खर्च। आपने पूछा कितना करना चाहिए, तो कितने से अभिप्राय यह है कि जहाँ भी वो बकरी पालन करना चाह रहे हैं, जहाँ जिस एरिया में, वहाँ पर जो चीज़ सस्ते में उपलब्ध है
और उससे शेड बनाया जा सकता है, उसको ही ध्यान में रखकर उन्होंने शेड बनाना चाहिए। उस पर अनावश्यक खर्चा नहीं करना चाहिए, या यूं कहें 20 से 25 बकरियों का अगर वो शेड निर्माण कराना चाहते हैं तो 1 लाख के अंदर अंदर उनका एक कॉस्ट होना चाहिए। जी। तो किसान दोस्तों, आशा करता हूँ जो सर का संदेश था या जो मेरा भी सर से सवाल था वो आप काफ़ी हद तक आप लोगों को समझ में ज़रूर आया होगा। इन बातों का अगर आप ध्यान रखते हैं और इन बातों का ध्यान रखते अगर आप बकरी पालन करते हैं तो आप ज़रूर एक दिन सफल बकरी पालक बनेंगे। तो दोस्तों, आशा करता हूँ जानकारी पसंद ज़रूर आई होगी। पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। मैं इसी तरीके से बकरी पालन संबंधित यूज़फुल वीडियोज़ बनाता रहूँगा। थैंक यू वेरी मच।